अनबिलीवेबल ब्यूटी है ये तो सच में। सीरियसली कितनी ग्रीनरी है ना। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। वही यार, पाकिस्तान में हर चीज है, कितना माउंटेन्स, खूबसूरत है। रिवर, ग्रीनरी, सब कुछ, अलग अलग लैंडस्केप्स। वही, वाव, बहुत ही वाह, सुंदर। पाकिस्तान के मॉस्क्स, वाह, अलग तरीके से डिजाइन करते हैं। ये कहाँ बादलों के ऊपर जाके जगह है ये तो भाई। वाह यार, बहुत सुंदर है।